अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल @कुकिंग विद शाहीन एंड ब्लॉग्स। आज हम आए हैं हैदराबाद में सालारजंग म्यूज़ियम है। सालारजंग म्यूज़ियम के बाजू में ये फैमिली शॉपिंग एक्सपो मिल करके एक शॉपिंग की तरह लगाए हैं, जहाँ पर कपड़े लेडीज़ के हर सामान यहाँ पर मिल जाते हैं। आप भी आइए यहाँ पर शॉपिंग करने के लिए। ये सिर्फ 10 दिन के लिए लगा है और बचे हैं अभी 3-4 दिन बचे हुए हैं, इसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा। आप भी अगर यहीं पे नज़दीक रहते हैं या हैदराबाद में रहते हैं तो आप भी शॉपिंग के लिए आ सकते हैं। बहुत अच्छा है यहाँ पर, कम रेट में कपड़े हमारे डेली वेयर के हर चीज़ आपको आसानी से यहाँ पर चप्पल जूते जो भी है चूड़ियाँ कांटे सब कुछ मिल जाएगा। आइए आप भी एंजॉय कीजिए, आप भी शॉपिंग कीजिए बकरीद के लिए। जो भी आते हैं यहाँ पर बस हैदराबाद में सालारजंग म्यूज़ियम के बाजू में ही ये एक्सपो है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप वीडियो में बतलाइए, कमेंट्स करके लिखिए और सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप एंजॉय कीजिए।
नको बोल रहे। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट्स करके बतलाइए कि वीडियो कैसी बनी है, व्लॉग कैसे बने हैं और आपने कितना एंजॉय किया है और अपनी कितनी शॉपिंग की है, क्या क्या लिए हैं, आप लोग को भी क्या पसंद आया है। अल्लाह हाफिज़।